हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं बुलबुल नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। एक तमन्ना थी जो हसरत बन गई, एक तमन्ना थी जो हसरत बन गई, कभी दोस्ती थी तो कभी मोहब्बत बन गई। कुछ इस तरह शामिल हुए आप मेरे जिंदगी में, कुछ इस तरह शामिल हुए आप मेरे जिंदगी में। तुझे सोचते रहना मेरी आदत बन गई, तुझे सोचते रहना मेरी आदत बन गई। आज फिर तुम पर प्यार आया, आज फिर तुम पर प्यार आया, दिल कहता है बेहिसाब आया। बाहों में भर लो ना इंतजार करो, बाहों में भर लो ना इंतजार करो, तुम्हारी अपनी हूँ बीच में क्यों फिर मनाना आया।